नमस्कार दोस्तों, मित्रों, ऐसे बहुत सारे एक्ट्रेस हैं जिन्होंने अपनी समाज को काफ़ी आगे बढ़ाया है। दोस्तों, वहीं अगर बात करें दलित समाज की, तो ऐसे बहुत सारे एक्टर हैं जिन्होंने अपनी समाज को यानी दलित समाज को भी आगे बढ़ाया है। नंबर वन पर आते हैं बॉलीवुड के सुपरस्टार और खतरों के खिलाड़ी अक्षय कुमार। जी हाँ दोस्तों, जिन्होंने हर साल गरीबों की मदद की है। दोस्तों, अक्षय कुमार जैसे हीरो को हमें दिल से सलाम करना चाहिए, जो कि दान करने में भी हर साल पीछे नहीं हटते हैं और सबसे उभर कर आते हैं। अक्षय कुमार की सबसे बढ़कर एक से एक बढ़कर सुपरहिट फिल्में होती हैं। दलित समाज के दूसरे नंबर पर आते हैं जॉनी लीवर। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड जगत में अगर आज के समय में कॉमेडियन और सबसे बड़े बॉलीवुड कॉमेडियन कहे जाने वाले जॉनी लीवर हैं, जो अपनी हरकतों से सबके दिलों पर राज करते हैं। जॉनी लीवर ने लगभग सभी फिल्मों में काम किया है। जॉनी लीवर प्रारंभ में एक गरीब होने के साथ एक फैक्ट्री में काम करते थे और अपने साथियों को मिमिक्री करके हंसाया करते थे और उनका सपना पूरा हो गया। दोस्तों, जॉनी लीवर ने सबसे ज़्यादा फिल्में गोविंदा और कादर खान के साथ बनाई हैं, जो कि एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्में हैं। दलित समाज का नाम काफ़ी आगे बढ़ाया है जॉनी लीवर ने। दोस्तों, दलित समाज के तीसरे नंबर पर आते हैं ब्रह्मानंदम, जो कि साउथ के सबसे बड़े कॉमेडियन माने जाते हैं। ब्रह्मानंद भी जॉनी लीवर जैसे हर फिल्म को सुपरहिट देते हैं और साउथ की हर फिल्म को देखने वाले फैंस के दिलों में राज करते हैं। नंबर चार पर आते हैं तेलुगु फिल्म के सबसे बड़े सुपरस्टार धनुष। यह तेलुगु फिल्मों में एक से बढ़कर एक सुपरहिट फिल्में दी हैं, जिन्होंने अब साउथ की फिल्मों में भी कदम रखा है। पाँचवें नंबर पर आते हैं सोनू निगम। दोस्तों, फिल्में सुपरहिट होने के लिए उनमें गाने एक से बढ़कर एक प्रोड्यूस करना सोनू निगम जी का काम है, जिनके आप एक से बढ़कर एक फिल्मी गाने सुन सकते हैं। दोस्तों, लास्ट में आते हैं फिल्म जगत ही नहीं बल्कि हर फील्ड का व्यक्ति जानता है। दोस्तों, दलित समाज के सबसे बड़े हीरो डॉक्टर बाबा भीमराव अम्बेडकर साहब हैं, जिनके बदले ये सभी एक्टर्स इनकी बदौलत हैं। दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। जय हिंद, वंदे मातरम।